Assalamu alaikum, my dear students. How are you all? Hope that Allah's mercy be always with us. And I also expect that you would have kept yourselves indoors, because that is the only way to get rid from this pandemic. No doubt, being human beings, it's very much difficult for us to remain away from our friends, colleagues. But dear students, this is the demand of the situation. We haven't any other option. So we have to follow the orders and instructions of the administration, so that we may get rid from this COVID-19. And more important, shukr alhamdulillah ke being human beings, we can adjust ourselves to the changing situation. We have the adaptability, we have the capacity to cope ourselves to the changing situations. So the changing situation for us is that we have to remain in isolation. We have been locked down in our homes, but this is the will of Almighty Allah. Ye Allah ka karna hai. This is what we deserve. Ye hum deserve karte hain. That is why we have been given this deadly pandemic. But being human beings, being more importantly being Muslims, hum mein ek aqeeda hona chahiye, hum mein ek faith honi chahiye ki nahi, jo bhi karna hota hai wo Allah karta hai. Jo ye virus hai is waqt hum jo hum face karte hain, which we are facing right now, this is all from the Almighty Allah. Lekin we deserve, why do we deserve it? Because हमने बहुत ज़्यादा डिवेस्टेट किया है अपने इन्वायरमेंट को, हमने बहुत ज़्यादा तबाहियाँ की, हम बहुत ज़्यादा अपने आप को हमने गुनाहों में मुलव्वस किया, एंड दैट्स व्हाई कि अल्लाह ताला ने हमें ये दिया है. लेकिन मुस्लिम होने के नाते हमें अल्लाह ताला से हर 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 वक्त दुआ गो रहना चाहिए, तोबा करना चाहिए, क्योंकि तोबा जब हम करेंगे इंशाल्लाह हमें इस वबा से छुटकारा बहुत जल्द मिल सकता है. एंड मोर इम्पॉर्टेंटली, यू आर द स्टूडेंट्स, आप छोटे बच्चे हैं, यू आर किड्स, आपकी दुआ अल्लाह कबूल करेगा. आप भी नमाजों में दुआ कीजिए ताकि हमें दोबारा फिर से सुकून में मिलने का मौका मिले. बट वंस अगेन आई एम इंसिस्टिंग यू, आई एम एडवाइजिंग यू, आई एम रिक्वेस्टिंग यू, एंड दिस इज ऑल्सो एन ऑर्डर फॉर यू गाइज, दैट बस यू हैव टू कन्फाइन यूर सेल्व टू योर होम्स, यू हैव टू कैप्ट यूर सेल्व इनडोर्स, एंड while you are confined to your homes, you have to give more and more time to your studies, you have to prepare a timetable, you have to adjust yourselves to your homes, you have to focus on your, you have to keep more and more focus on your studies, on your career, on your future. But inshallah, you are our bright students, you are our bright future, inshallah you have a bright future. But the condition is that you have to give more and more time to your studies. So dear students, kal humne bacterian camel ke bare mein jo iska topic hai, iska naam tha musalis camel, jisme bacterian camel ke bare mein humne thoda bahut padha. To ye ek conversation hai between two girls, Sama and Dolma. Sama jo hai, she is the daughter of a doctor who has been transferred from Srinagar to Nubra Valley. तो ये उसके साथ स्पेंड करने गई थी अपनी समर वेकेशनस. तो पहली ही नज़र में ये उस डोलमा के घर में एज पे गेस्ट बैठे, तो वो उसकी फ्रेंड बन गई. तो जब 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 उसकी फ्रेंड बन गई, तो उसके वो कह रही है डोलमा समा से, कह रही है डू यू नो दैट लद्दाख इज़ नोन एज अ डेजर्ट. तो इसे लगा ये मुझे मजाक कर रही है, लेकिन बाद में इसे पता चला कि हाँ यस, लद्दाख इज़ नोन एज अ कैंप एंड लद्दाख इज़ नोन एज अ कोल्ड डेजर्ट. दूसरी बात इसने ये भी सुनी कि क्या आपको पता है कि लद्दाख में कैमल्स भी पाए जाते हैं. ये उसको ताजुब हो गया, नहीं, सो फार मैंने यही सुना है कि कैमल्स जो है ये डेजर्ट्स में पाए जाते हैं, सहारा डेजर्ट में, थार डेजर्ट में. लेकिन आज आप तो मुझे और एक मजाक करने लगी हो इसका, आप तो ऐसे बात कर रही हो कि जैसे गंजे के हाथ में कंघा हो, या इसकी मौज जो है ईटिंग आइसक्रीम. तो ये ऐसी बात हुई, उसने बोला अगर आपको, इफ़ यू डोंट बिलीव ऑन व्हाट आई से, देन आई विल अरेंज अ मीटिंग फॉर यू, आई विल, मैं आपको किसी मतलब ऐसे शख्स से मिलाती हूँ जो हमें कैमल्स भी दिखाएगा. तो उस शख्स का नाम था मूसा अली. तो उन्होंने एक अरेंजमेंट किया, उन्होंने एक मतलब एक डेट फिक्स की, संडे के दिन हम मिलने जा रहे हैं. तो जब वो वहाँ गए, तो फिर मूसा अली उनको कह रहा है कि यस चलिए आप मेरे साथ. उसके साथ एक कैमल का बच्चा भी था. देवायर बहुत बहुत ऑफ देम वायर वेरी एक्साइटेड, देवायर क्यूरियस टू नो मोर एंड मोर अबाउट दिस कैमल, अबाउट दिस बैक्टेरियन कैमल्स. तो जब उसने उनको अपनी वेसिनिटी में, अपने विलेज में लेकर वो चला गया, तो वहाँ से उन्होंने एक 5-6 वाइल्ड कैमल्स देखे. तो फिर जब वो उनके साथ बातें करने लगे, तो एक बात ये भी हमें पता चला कि उनके दरमियान जो हारमोनी थी,
मूसा अली उससे कह रहा है कि आई कंसिडर आई ट्राई माई लेवल बेस्ट टू सर्च सर्च दिस कैमल काफ़स मदर सो दैट ही मे ज्वाइन इट सो दैट दिस कैमल काफ मे ज्वाइन हिज मदर बट आई कुडंट मैंने बहुत कोशिश की इनकी माँ से इसको मिलाने की लेकिन मैंने उसको ढूंढा मैंने इसको उसको नहीं पाया बिकॉज उसको ढूंढना मैं अपने लिए एक मॉरल ड्यूटी समझता हूँ. तो बातों में ही फिर उसे ये लड़कियां कह रही हैं लेकिन ये जो कैमल काप है ये आपको भी अपनी मदर की तरह ट्रीट करता है. नाउडेज इट्स वेरी मच डिफिकल्ट टू फाइंड द हार्मोनी बिटवीन मैन एंड एनिमल. आजकल इतना संबंध इतना जो ताल्लुक आप लोगों के दरमियान गहरा ताल्लुक ये देखना बहुत ज़्यादा मुश्किल बन चुका है बहुत ज़्यादा नामुमकिन है. लेकिन वो उसे कह रहे हैं कि यस वी हैव अ हार्मोनी लेकिन आजकल हम ये भी देखते हैं कि मैन इज रनिंग बिहाइंड एनिमल्स एंड एनिमल्स आर रनिंग बिहाइंड मैन. तो ये इंसान चल लगे जानवरों पर और जानवर चल लगे इंसानों पर दिस इज ऑल बिकॉज ऑफ द एक्टिविटीज ऑफ वी पीपल वी आर इंडल्जिंग अवर सेल्व्स मोर एंड मोर इन सच एक्टिविटीज दैट मे कॉज हार्म टू द हैबिटेट ऑफ एनिमल्स. सो उसके बाद आप लोगों ने ये भी जाना कि दीज बैक्टेरियन कैमल जो हैं दे आर इंडेंजर्ड. इंडेंजर्ड मीन्स दोज एनिमल्स विच आर नियर ऑफ एक्सटेंशन जो ख़त्म होने के कगार पर हो. लेकिन वहाँ पर एक बात हमने ये भी पता चली हमें कि जो बहुत ही अच्छी बात ये कि ये जो बैक्टेरियन कैमल है दे आर फाउंड इन मंगोलिया ये नुब्रा वैली में पाए जाते हैं. अगर हम थ्रू द वर्ल्ड की बात करें मूसा अली ने कह रहे हैं कि कुछ थाउजेंड रह गए हैं लेकिन एक बहुत अच्छी बात यह है कि इनकरेजिंग बात यह है कि हमारे इस नुब्रा में इनकी तादाद दिन ब दिन बढ़ती है. दिस इज ऑल बिकॉज ऑफ द हार्मोनी बिटवीन दीज बिटवीन एनिमल्स एंड ह्यूमन बीइंग्स ये वजह है. तो फिर हमने एक और बात पढ़ी एक सिम्बियोटिक रिलेशन के बारे में. उसके बाद हमारा वीडियो थोड़ा बहुत वहाँ पर डिस्कनेक्ट हो गया था जिसके आपको वो बात समझ में नहीं आई होगी इसलिए मैंने डिसाइड किया वो सिम्बियोटिक रिलेशनशिप आज आपको दोबारा अंडरस्टैंड करवाना. समा डोलमा जो है वो इसे कह रही है कि ये जो आप हमें कह रहे हो कि तादाद जो है बढ़ती जा रही है दिन ब दिन इसकी वजह क्या है. तो वहां से समा इसे कह रही है वो आपको ये समझ नहीं आया इट इज मैन एनिमल रिलेशनशिप डिडंट यू नोटिस द कैमल का ऑफिस. ये तो सिर्फ इसकी वजह यही है कि तादाद इसलिए बढ़ रही है क्योंकि इंसान और एनिमल की जो रिलेशनशिप है. क्या आपने नोट्स किया ये नहीं नोट्स किया कि कैमल का जो बच्चा था वो किस तरह इसको अपनी माँ समझता था किस तरह इसके साथ बैठा था. तो मूसा अली वहां से बोला है इट इज अ सिम्बियोटिक रिलेशनशिप ये एक सिम्बियोटिक रिलेशनशिप है. सिम्बियोटिक रिलेशनशिप मैंने यहाँ पे एक पॉइंट लिखा है सिम्बियोटिक मीन्स म्यूचुअली बेनिफिशियल दैट मीन्स दीज एनिमल्स आर बेनिफिशियल टू ह्यूमन बीइंग्स एंड ह्यूमन बीइंग्स आर बेनिफिशियल टू यानी कि ये एक दूसरे की हेल्प करते हैं. कैमल्स करान जानवर करान इंसान मदद और इंसान करान यानी कि म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग है म्यूचुअली बेनिफिशियल है ये आपस में ये एक म्यूचुअल रिलेशनशिप है. क्यों हो फॉर द वाइल्ड कैमल वाइल्ड बैक्टेरियन कैमल टू सर्वाइव एंड ग्रो इन नंबर विच हैज अदरवाइज एक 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 उम्मीद है. मूसा अली इनका जो कह रहे हैं कि ये जो हारमोनी है बिटवीन मी एंड दिस कैमल का ये एक उम्मीद है ये एक सिम्बियोटिक रिलेशनशिप है एक होप है इन बैक्टेरियन कैमल्स के लिए कि इन ये सर्वाइव कर सके ये जिंदा रह सके. अदरवाइज अगर हम और मैं ये भी चाहता हूँ कि इनकी जो तादाद है वो दिन ब दिन बढ़ती जाए इनको भी यही होप है. लेकिन अगर हम देखें अदरवाइज ऑलमोस्ट अगर ये भी हम देखें कि ये जो कैमल्स हैं अभी हमने यानी कि कल भी हमने पढ़ा था कि दे आर फ्यू थाउजेंड्स थ्रू आउट द वर्ल्ड कुछ थाउजेंड्स वो बचे हैं. अगर हम इनके दरमियान इनका जो रिश्ता है आपस में हमारा और इनका अगर हम ये सिम्बियोटिक ना हो जाए अगर हारमोनी ना क्रिएट हो जाए तो वो दिन भी दूर नहीं होगा जब ये पूरी तरह से एक्सटेंशन हो जाए ख़त्म हो जाए. तो उसके बाद डोलमा उससे कह रही है वेल मूसा यू हैव टेकन इट हाँ मूसा चलो आपको एक मौका मिला है और आपको एक एक अल्लाह ताला ने एक मौका फराहम किया है कि आप इस कैमल काप को आप इस बच्चे को अपनी माँ से मिलाए ये आपके पास एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है अपने झुंड के साथ इसको मिलाना. लेकिन अभी तक आपने उसको नहीं पाया बट कुडंट फाइंड द काफ इज मदर सो द स्टोरी इसलिए ये जो कहानी है कैमल काप ऊंट के बच्चे की और आपकी जो कहानी है इस ऊंट की कहानी है ये आप ही के साथ बीच कंटिन्यू जाएगी आप दोनों की. मूसा अली यस द कैमल काफ इज माई कंपेनियन हाँ ये मेरा साथी बन चुका है कंपेनियन बन चुका है और हम दोनों जो हैं जो भी हमारे आने वाले जो भी जिंदगी जो मतलब आने वाले जो टाइम है जो भी हमारे चैलेंजेस हैं वो हम दोनों मिलकर उस चैलेंज का सामना करेंगे उस चैलेंज का मुकाबला करेंगे हम दोनों मिलकर. ये थी अबाउट दिस स्टोरी वॉज ऑल अबाउट बैक्टेरियन कैमल. तो हमें ये भी समझ में आया होगा आप लोगों को ये भी समझ में आनी चाहिए ये बात ये जो बैक्टेरियन कैमल्स नॉट ओनली बैक्टेरियन कैमल्स आप सेवंथ में मार्क हॉर्स के बारे में भी
पढ़ोगे, यानी कि यू हैव रेड अबाउट मेनी एंडेंजर्ड एनिमल्स, वो एनिमल जो खत्म होने के कगार पर हो, बट वी शुड इंश्योर द सिम्बियोटिक रिलेशनशिप, वी शुड इंश्योर द हार्मोनी बिटवीन बिटवीन एनिमल्स एंड ह्यूमन बीइंग्स. हमें इस बात का यकीन दिलाना चाहिए अपने आप को, अपनी सोसाइटी को, नो ये जो एनिमल्स हैं दे आर वेरी मच बेनिफिशियल फॉर वी पीपल, वी शुड नॉट क्रिएट एनी हार्म फॉर देम, वी शुड नॉट डिवेस्टेट देयर हैबिटेट. हम क्या करते हैं, हम जंगलों को डिफॉरेस्टेशन करते हैं, तो वो बेचारे मजबूर होकर अपने घरों को छोड़, जब हमने उन्हें उनकी घरों को तबाह कर दिया तो वो तो घर से निकलने के लिए तैयार है, तो वो गांवों में आते हैं. हम कहते हैं कि फल एंजॉय सम मोर की फल एंजॉय करोगे, लेकिन इट्स ऑल बिकॉज ऑफ द एक्टिविटीज ऑफ वी पीपल. टू जस्ट टेक एन एग्जाम्पल, अल्लाह ताला बचाए अगर हम में से किसी का घर तबाह कोई करता है तो इस ना पागल, तो हम तो उसको मार देंगे. इसी तरह से ये जानवर भी, इनका घर भी है, इनके भी नेचुरल हैबिटेट्स हैं. व्हेन वी कॉज एनी हार्म टू देयर द नेचुरल हैबिटेट्स ऑफ दीज एनिमल्स, वो भी तो गुस्सा करेंगे, वो भी तो वहां से रेस्पॉन्ड करेंगे. इसलिए हमें हमें अपने आप पर कंट्रोल करना चाहिए. हमें ये सोचना चाहिए कि ना ये जो है ये भी एक एनवायरनमेंट का हिस्सा है, ये भी एक सराउंडिंग्स का हिस्सा है, हमें इनके इनके इनसे कोई इनको कोई नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए. ये एक एनवायरनमेंट के एनवायरनमेंट का हिस्सा है, ये एक बैलेंस क्रिएट करते हैं. तो इंशाल्लाह आप लोग मैच वर्क स्टूडेंट्स, तो आप अपने पेरेंट्स को भी इस बात की तलकीन करोगे, अपने नेबर्स को भी, अपने कुलीग्स को भी, कि ये जो एनिमल्स हैं चाहे वो वाइल्ड एनिमल्स हो चाहे वो डोमेस्टिक एनिमल्स हो, हमें इनको कोई नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए, हमें इनके हैबिटेट को कोई नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए, बिकॉज दे आर द ट्रेजर, ये एक खजाना है हमारे लिए अल्लाह की तरफ से. तो हमें इसको कोई इम्बैलेंस इसमें क्रिएट नहीं करना चाहिए. तो दिस वॉज ऑल अबाउट द बैक्टेरियन कैमल, अबाउट आई मस्ट से मोस्ट एलियस कैमल. इसमें कुछ पॉइंट्स हैं, यू नीड टू राइट दिस पॉइंट्स इन योर नोटबुक. अगर इसके बाद भी कोई कन्फ्यूजन रहता है इस स्टोरी के बारे में तो, या इस प्रोज के बारे में, यू आई एम जस्ट अ सिंगल क्लिक अवे फ्रॉम यू गाइज, या यू चाहे वो लड़का हो चाहे वो लड़की हो, यू कैन सिंपली कॉल मी और यू कैन टेक्स्ट मी एट एनी टाइम. इंशाल्लाह आई विल ट्राई माय लेवल बेस्ट टू क्लियर ऑल योर कन्फ्यूजन रिगार्डिंग दिस सब्जेक्ट या रिगार्डिंग दिस टॉपिक. सो इंशाल्लाह हम कल फिर मिलेंगे, कल हम इसके क्वेश्चंस करेंगे, जो भी कोई काम होगा वो हम कल करेंगे. तब तक के लिए यू नीड टू टेक वेरी मच केयर अबाउट यूर सेल्फ एंड अबाउट यूर फैमिली मेम्बर्स, अबाउट यूर पेरेंट्स. और इंशाल्लाह कल नए टॉपिक के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए खुदा हाफिज़. शुक्रिया, अस्सलामु अलैकुम.